एक टेक्नीशियन इस गाड़ी में हावड़ा में इंजन चकलाइट आ रहा था। इसके लिए स्पार्क प्लग, इग्निशन कॉइल और लीड चेंज कर दिया गया। इसमें कभी कभी कंफ्यूजन होता है कि इग्निशन कॉइल में 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर कहाँ कहाँ लगेगा। ये सारा वीडियो विस्तार से दिखाया गया है इस गाड़ी में। जो था 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर, 4 नंबर लीड किसमें लगेगा, वो सब इग्निशन कॉइल और लीड स्पार्क प्लग के साथ पूरा वीडियो दिखाया गया है। कृपया करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हुंडई की सारी जानकारियाँ इस यूट्यूब में दिया गया है और हमारे चैनल को सपोर्ट करें। और आप पेट्रोल कार में सीएनजी में P0301, P0302, P0303 का डीटीसी कोड आता है तो समझो स्पार्क प्लग, लीड या इग्निशन कॉइल में प्रॉब्लम हो सकता है। इसमें 1 नंबर लीड में प्लग शॉर्ट हो गया था। फिर इसके बाद इसके स्पार्क प्लग खोला गया। स्पार्क प्लग 1 नंबर में ये देखो इसे शॉर्ट हो गया। इसकी वजह से इंजन चक लाइट आ रही थी। पेट्रोल कार में सीएनजी में अक्सर इंजन चक लाइट आती है तो स्पार्क प्लग में ही प्रॉब्लम होता है, या लीड या इग्निशन कॉइल। तो इसमें स्पार्क प्लग, लीड और इग्निशन कॉइल बदल गया क्योंकि इसका वारंटी में था। इसमें लीड 1 नंबर, 4 नंबर और 2 नंबर, 3 नंबर कहाँ कहाँ कैसे होता है। इसमें लीड है, स्पार्क प्लग है और ये इग्निशन कॉइल है बगल में। ये इग्निशन कॉइल है। इसमें 4 नंबर, 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर आगे की तरफ और पीछे 4 और 1 इग्निशन कॉइल होता है। इसके बारी बारी इग्निशन कॉइल का लीड लगाएंगे। पहले 1 नंबर, फिर 4, फिर 3, फिर 2। बहुत से लोग इसमें कन्फ्यूज हो जाते हैं कि कौन सा लीड किस में लगा रखा है, लेकिन पहले 1, फिर 4, फिर 2, फिर 3। ये 1 नंबर है। एक नंबर के बाद फिर 2 नंबर लगाएंगे। देखो इसमें इग्निशन कॉइल पे लिखा रखा है 1 नंबर, 4 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर और इसमें लीड में भी 2 नंबर लिख रखा है। 2 नंबर के बाद 3 नंबर, फिर उसके बाद 3 नंबर के बाद 4 नंबर। बारी बारी इग्निशन कॉइल लीड लगा लेंगे। इसके उल्टा होने पर मिसिंग करेगा, इसलिए इसे लीड प्रॉपर 2, 3, 1, 4 में लगना चाहिए।